अस्सलामुअलैकुम। हेलो दोस्तों, आज ही हमारे पास एसी ग्राइंडर है। इसका प्रॉब्लम ये है, मसला ये है कि ये कभी चलता है कभी नहीं। क्यों ना कि हमने ये मार्केट से कबाड़ से ख़रीदा है, पुराना है, इसलिए आवाज़ भी बहुत ज़्यादा कर रहा है। इसको खोलते हैं और इसका फॉल्ट मसला वगैरह चेक करते हैं। Sobrang ayaw kinay sa kanya. Poder fácil, va que así, ¿te quedas? ¿Sabes lo que Potete काम नहीं आता काम नहीं तो पूरा यार अपन एक्सपर्ट थोड़ी है आके सीधा मैं ना करवा और तेरा से करना चाहिए। ये इसका स्क्रॉल बटन है जो गैस की स्पीड को अप और डाउन करने के लिए होता है। इसको हम खोल के चेक करते हैं। ये ऐसे ही काम करता है जैसे हमारे घर के छत के फ़ैन या स्टैंड फ़ैन काम करते हैं। खुला है क्या भी लोग मस्ती कर रहे हैं तो बने हैं माफ करें। हाँ बना सुभान अल्लाह। समझाती है अपने आसपास। ग्राइंडर के कार्बन जो हैं ये बाहर से लगते हैं।
कार्बन सड़े लगे हैं। कितना पता लगे हैं? केड़े कार्बन लगने के होने हाँ ये देखें, ये हमारे ग्राइंडर का एक कार्बन बुश टूटा हुआ है, जिसकी वजह से ग्राइंडर कभी चलता था कभी नहीं। ये देखें, ये टूटा हुआ कार्बन बुश है। क्या रॉकेट साइंस इसके अंदर। जो कार्बन है भाई वो यहाँ पर चलते हैं, इसके ऊपर सारा इसका मेन चीज दिखाई नहीं है पहले इसके अंदर वाली माशा। चलो भाई, ये देखें, इसके बेरिंग के अंदर चार है, जिसकी वजह से हमारा ग्राइंडर जो था वो बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा था। अब इस चाल को ख़त्म करेंगे, इसको हम पिन कर कर इसकी चाल ख़त्म करेंगे। वो इंशाल्लाह इसके बाद दिखाएंगे आपको इसकी चाल कैसे ख़त्म करनी है। ठीक है, निकली हुई है। हाँ, इसके जो बेरिंग वगैरह हैं इनके अंदर बिल्कुल भी ग्रीस नहीं है, खुश्क हो चुके हैं। इसको हम धोकर इनके अंदर भी ग्रीस भरेंगे और इससे इसकी आवाज़ और ज़्यादा कम हो जाएगी। जो चलते वक्त जो ये आवाज़ करता है ग्राइंडर। कितना मसला काटर मंगवा ली। एक दिन मर जाएगा दुनिया पर ऐसी कर रहा है। सिखा रहा तो कलाकार भी यूट्यूब वीडियो बनाने भी गैस में देख के लगा शेर शाह आईफोन मेरे तो शेर शाह 12,000 रुपये करेगा बच्चन दे दी।
चला के बना सामने यार। हाँ लक्ष्य यार एक तेज नमाज से रात तो ना दोष हो गया। मैं नींद आ गया यार, चलाएंगे मैं हाथ मैं चलाएंगे मैं चलाना यार कर ले रहा हूँ सीधे यार थोड़ा मान लो ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੇ ਆਖਰ ਆਏ ਬਜੇ 12 ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੇਰੀ 12 ਦਾ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕਰੇ ਲੱਗੀ ਜਦ ਕਹਿੰਦੇ तार की जगह याद है तूने पर आया तो भाई सर ये जो बेरिंग के अंदर चाल थी उसके लिए हम इसकी साइडों को पिन करेंगे हल्का हल्का इस कील की मदद से। इसमें खांचे बना देंगे जिसकी वजह से इसमें बेरिंग जो है आराम से फंस जाएगा और चाल वगैरह जो इसकी है वो ख़त्म हो जाएगी। इसकी हर तरफ जो है हम हल्का हल्का सुराख मार देंगे। Salah tu. Ha? ये देखिए पंच करने की वजह से इसमें जो चाल थी वो चाल बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। क्या ओके बचला करिए मांझ रख के आ जाओ हमारा खाली ना लगा है खाली ना लगा है कौन सा चाल कर नहीं पता कर रहे
ये तो भैया अल्लाह तरफ को पलाई से रक्षा में चला रहे टेस्ट देने फिर तो आ जाते हैं सारे टेस्ट वो ले रहे होते मेरे उधर भी पलाई होगी ये बंदा टेस्ट दे रहे हाँ मेरा बंदा लंबा पैकेट टेस्ट दे रहे तो छठा होते हैं सुबह से बाहर गए उसको हाथ में बने भाई जा रहे हैं सब टाइम तो लेके जाने ऑफिस आराम कर रहे थे तो सही हो जाए किन्हें किन्हें सुभान अल्लाह तो क्या है अभी मुझे खराब हो गया अच्छा कि तू नई किस पर काट दी था रख क्या रखे आवाज करे चलेगा तो हाँ masih dulu masih nggak tahu masih masih beti हो ये हमारे पास इसके नए कार्बन बुश हैं क्यों ना कि इस ग्राइंडर के बुश नाकार आ चुके हैं अब इनको हम तब्दील करेंगे नए कार्बन बुश को आप देख सकते हैं ये हमारे पास पुराना कार्बन बुश है और नया भी है गिदा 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 गदा हुसैन गिदा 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 माँ बाप ने नाम अच्छा रखा है लोगों ने उजाड़ता सेंचुरी रहता है है गिदा ਹੁਣ ਦਿਖਾਈ ਸੀਗਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਉਹ ਨਾ ਕੰਮ ਕਰ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਬਣਾ हम कार्बन जो लाने ना दिखाने आज पा ये जो है इसकी करंट वायर है जो कि कार्बन बुश के होल्डर के साथ कनेक्टेड है कम्यूटेटर को करंट देने के लिए लोग कमेंट में क्या कर देना फिर पैसे नहीं कर देना मुंडे कोट नहीं राज का मुंडे कोट नहीं राज का मुंडे होगा वो पढ़ा देंगे पाला बन गई काम करना हो देना लग देगा ऐसे क्या चीज़ है सारे बोल नहीं होगा हम हमारा समझ आ भी जाएगा ना कि मेरी क्या बोलिए नहीं ना
देखी है मैंने बोलो ਸਾਰਾ ਬਣਿਆ ਹੱਥ ਨਾਲ जी ਸਾਰਾ ਬਣਿਆ ਹੱਥ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਬਣਿਆ ਲਗਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ये ਹਾਂ ਸਾਰਾ ਬਣਿਆ ਹੱਥ ਨਾਲ हाँ ਪਹਿਲਾਂ हाँ ਬਸ ਸੀਲਿੰਗ ਲੱਗੀ ਅੰਦਰ तेरह साल घूमते किलोमीटर में होते चलना सारा कम जरा ना ज़्यादा कम चलना उन्होंने टाइल का टाइल तो फेल हुए जो ना टाइल की मिट्टी है टाइल तो फेल हुए कहा जा रहे दबा कुछ लगा के जर जर रगड़ दिए तो पानी नहीं महंगे हवा लेने चला महंगे ਡੱਬੇ ਬਣਾ गुरुआ ਹਾਂ सारे कपड़े ऐसे नहीं है ना हरामी का बच्चा कहना खुला है नहीं चूड़वा के रोजी अपने रोजी आराम करते हैं हाँ ਕਰਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ बड़ी मेहरबानी ਜਿਹਦਾ ਟੁੱਕੀ ਗੱਡੀ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਪਏ ਹੋ हाँ हाँ ਉਧਾਰ ਸਭ ਕੁਝ ਲਗਾ ਕੇ ਅੱਜ ਪੱਕਾ ਚਲਾ ਦੇ ਪੱਕਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਤਾਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ठीक है चले करना लाओ सर हाँ मोटर का लगा वीडियो चल रहा है हाँ लाए ला इस पास हील होगी ये भाई हमने बनाया ऑटोमेटिक, ये उल्टा भी चलता है सीधा भी चलता है। ये हमारा ग्राइंडर बनकर तैयार हो चुका है। इसके हमने कार्बन बुश पतली किए हैं और इसको पूरे को हमने ग्रीस किया है। इसकी आवाज़ पहले से काफ़ी कम हो चुकी है और ये कहीं अब रुक भी नहीं रहा चलते चलते। थैंक यू फॉर वॉचिंग।